Hello, good morning students of class 7. How are you? Hope you're all fine. I'm on chapter number 60 of your GK books, Think Green. Think Green ka basically matlab hai ki that we are aware and we are sensitized towards our environment and we commit ourselves to preserve this environment, reduce pollution, make it more greener, avoid deforestation, promote afforestation and so on. Use limited water and etc. etc. So let us see on this page what is unfolds for you. Answer the following questions related to the environment and get to know how aware you are. The first, a Kenyan environmentalist. Environmentalist kaun hua? Jo environment ke bare mein study karte hain ya unke bare mein batate hain ya zyada khoj karte hain na? They are more into that. Kenya is a country in Africa who initiated the Green Belt Movement against deforestation. Ye person abhi hai nahi. The name of the person is Wangari Maathai. What is the name? Wangari Maathai. And this lady, she was the first African Kenyan African who initiated this movement, and she also received the Nobel Prize for the same. The first African woman to receive the Nobel Prize. So Green Belt Movement इन्होंने start किया था. She is no more now. Second, the color of bin used for biodegradable waste. Now bin का मतलब dustbin. Now आपको पता है कि हमारे country के अंदर pollution board ने colors decide कर रखे हैं. हम जो waste डालते हैं वो कौन से color में डालेंगे, right? हमने green color का जो डालते हैं वो biodegradable waste होता है. Biodegradable मतलब जो decompose हो जाता है ना? और नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन सा होता है? जो डिकम्पोज नहीं होता है. सो हमने कलर क्या चूज कर रखे हैं? दिस इज इसका आंसर लिख देते हैं, वंगारी मठाई. यू कैन सी द स्पेलिंग डाउन एंड दिस इज ग्रीन. बेसिकली द आंसर इज ग्रीन बिन. और जो ब्लू बिन होता है वो आपका प्लास्टिक मटेरियल के लिए होता है. And black plastic and other kinds of metallic जो material होते हैं वो waste के लिए, क्योंकि वो non-biodegradable है. And एक black color का भी bin होता है जिसमें हम e-waste डालते हैं, electronic waste. So the use of bins has been clearly marked out by the government of India, the pollution board. तो green bin आपने देखा होगा, hotels, restaurants, सब जगह बाहर, malls, everywhere you see a green bin जहाँ पर biodegradable waste हम डालते हैं, एंड अ ब्लू बिन जहाँ पर नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट डालते हैं, राइट? सो दिस इज देन डिस्पोज ऑफ सेपरेटली. अ गैस इन द आउटर लेयर ऑफ द एटमोसफियर दैट इज बोथ हार्मफुल एंड बेनिफिशियल टू लाइफ ऑन द अर्थ. आउटर लेयर ऑफ द एटमोसफियर में कौन सी ऐसी गैस है जो हार्मफुल और बेनिफिशियल दोनों हैं? नाउ दिस इज द ओजोन गैस. वॉट इज दिस? एक गुड ओजोन होता है और एक बैड ओजोन होता है. यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट. जो गुड ओजोन होती है वो ग्राउंड लेवल पर ही होती है, कुछ ही मीटर्स अबव द ग्राउंड, एंड दैट इज गुड ओजोन. दैट इज नॉट हार्मफुल, ओके? एंड जो बैड ओजोन होती है दैट इज 6 to 30 meters अबव द ग्राउंड लेवल, एंड ये इट प्रोटेक्ट्स. सॉरी, उल्टा बोल दिया आपको. आई एम सॉरी, आई एम कंफ्यूज देयर. जो गुड ओजोन होता है वो तो हाई अबव दी 6 to 30 meters अबव होता है, और जो बैड ओजोन है वो ग्राउंड लेवल पर है. लिटिल कन्फ्यूजन देयर. सो बैड ओजोन तो जो एकदम से हमारे ग्राउंड लेवल के ऊपर ही है, दैट इज़ वेरी हार्मफुल फॉर अस. एंड द गुड ओजोन इज 6 to 30 meters अबव द ग्राउंड लेवल, एंड ये हमको जो सन की जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं उससे हमको प्रोटेक्ट करता है ये वाला गैस. सो द ओजोन इज डिवाइडेड बिटवीन गुड एंड बैड ओजोन, and this is the gas which is both harmful and beneficial to life on the earth, right? The good one protects us from the sun's UV rays. Next, a USA born biologist, USA काफ़ी न्यूज़ में है अभी. जो बिडेन अभी नए 46th प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, वहाँ पर 20th of January को वो ओथ सेरेमनी होगी वहाँ पर. इन लोग का थोड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है इलेक्शन का, और वहाँ पर अब डोनाल्ड ट्रंप नहीं रहेंगे, और व्हाइट हाउस में जो बिडेन और कमला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट बनेंगी, जो इंडियन ओरिजिन की हैं.
a USA born biologist who launched this environmental movement by her book Silent Spring. ये फोर्थ का जो क्वेश्चन है ये साइलेंट स्प्रिंग, ये नाम है रैशल कार्सन. और दिस रैशल कार्सन, इन्होंने एक बुक भी लिखा एंड एनवायरमेंटल मूवमेंट चलाया बेसिकली फॉर द वाइड स्प्रेड यूज ऑफ सिंथेटिक पेस्टिसाइड जो बर्ड्स को हार्म करता है, बर्ड पॉपुलेशन को, उनके लिए इन्होंने मूवमेंट ज़्यादा अपना वोकल किया. नेक्स्ट, अ 390 ईयर ओल्ड ट्राइब, इतनी पुरानी ट्राइबल एक जनजाति है इन इंडिया, वो कोई नहीं बट राजस्थान की जनजाति है, वो है विश्नोईज ऑफ राजस्थान, विश्नोईज बोलते हैं उनको. दैट फॉलो 29 प्रिंसिपल्स फॉर कॉन्जर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स. ये कम्युनिटी जानी जाती है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए. सो द विश्नोईज ऑफ राजस्थान, यू कैन गूगल एंड रीड मोर अबाउट देम, योर आंसर इज देयर, विश्नोईज. So this is the tribe which is more prevalent and lives, the most of it, the jo kafi percentage hai India ka jo Rajasthan mein hi rehta hai. The world's first city designed to be zero carbon and zero waste. Itni clean city kaun si hai? All its power is generated from renewable sources. Renewable source kya hote hain? Air, sunlight, water, ye renewable hote hain. Ye city hai, see the name, Masdar City, Abu Dhabi. अबू धाबी में एक मजदर सिटी है विच इज़ वेरी वेरी फेमस दीज डेज, ग्लोबली अक्लेम्ड. और ये सिटी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, यहाँ पर ज़ीरो कार्बन, ज़ीरो वेस्ट, ग्लोबली अक्लेम्ड, एमर्जिंग एक ग्लोबल क्लीन एनवायरनमेंट है यहाँ पर. सो मजदर सिटी अबू धाबी, राइट. एन इंडियन एक्टिविस्ट एंड एनवायरमेंटलिस्ट बेस्ट नोन फॉर वेजिंग अ वॉर, वेजिंग मतलब वॉर स्टार्ट करना, एक लड़ाई, लड़ाई वैसी कोई वेपन से लड़ाई नहीं होती है, एक युद्ध होता है प्रोटेस्ट के थ्रू, लिख अपने राइटिंग्स के थ्रू, अपनी बात के थ्रू, अपनी डिबेट्स के थ्रू, उसको वॉर बोलते हैं. यहाँ वो वाली लड़ाई नहीं हो रही है कि हम तलवार लेके लड़ाई कर रहे हैं. ये सब जितने भी आपने देखे एनवायरमेंटलिस्ट, दे बिन वेजिंग अ वॉर और फाइटिंग फॉर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन. सो ये कोई फाइट जो कर रहे हैं कोई गन से नहीं कर रहे हैं, ये फाइट करते हैं अपने पीसफुल तरीकों से. The methods can be different for different people, right? So they wage a war on illegal mining and quarrying. Quarrying क्या होता है? In Himachal Pradesh, quarrying होता है जो हम पत्थर वगैरह को काट के और इनको जो कटिंग करते हैं, माइनिंग, जो इलीगल माइनिंग एंड quarrying, जो quarrying का स्पेलिंग गलत है यहाँ पर, इन हिमाचल प्रदेश. सो दिस इज अ लेडी एंड शी इज नो मोर नाउ, शी इज किंकरी देवी, किंकरी देवी, राइट. इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग हैं वर्ल्ड में जो ऐसा काम कर रहे हैं, बट अभी हमने इस पेज पे देखा कि वर्ल्ड वाइड कैसे ऐसे लोग हैं जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे अपने लगे हुए पड़े हैं, मेहनत कर रहे हैं, सो दैट दिस अर्थ कैन बी प्रोटेक्टेड एंड कैन बी मेड अ बेटर प्लेस टू लिव इन. ओके, सो डू दिस पेज चिल्ड्रेन, लर्न इट, एंड टिल देन बाय बाय, सी यू.